ये इस वक्त मौजूद हूँ इस वक्त गोरखपुर के पुल के ऊपर जो अडयाला जेल से आगे आता है ये, और इस वक्त दरिया स्वां जो है वो अपने पूरे जो है ना वो बाबोताब से जो है इस वक्त सारी आबादियों को नुकसान करते हुए गुजर रहा है। पूरी रात यहाँ बारिश होती रही है और आगे के जो इलाके हैं इस वक्त वो शदीद मुश्किलात में हैं। जो गांव देहात हैं सारे वो इस वक्त डूब रहे हैं। इस वक्त ज़मीनी राब्ता जो है अडयाला रोड का आगे के इलाकों से डिस्कनेक्ट हो गया है। बुदयाल की पुली के ऊपर से पानी जा रहा है और आगे के इलाके भी इस वक्त शदीद डिस्टर्ब है। मेरी रावलपिंडी इस्लामाबाद के खासतौर पर रहने वाले लोगों से जो इस वक्त 50 लाख की आबादी है वो बाद में जागने के बजाय अभी जागें। अपने जो पूरा साल आप इन लोगों से फायदा उठाते हैं, आप इनका दूध इस्तेमाल करते हैं, ये लोग आपके पास काम करने आते हैं, तो रात को उठने मतलब अभी इस वक्त उठें और सुबह ताकि आप लोग इनको हेल्प कर सकें। और मेरी गुजारिश है तमाम सिविल एडमिनिस्ट्रेशन से भी कि वो भी बाद में हेल्प करने के बजाय अभी इस वक्त जाग के हेल्प करें। और मैं चाहता हूं कि जो आर्मी के जो हेलीकॉप्टर्स हैं जो जरार कैंप के पास हैं वो लोग भी इन लोगों को हेल्प करें। आज से 15 साल पहले जब सैलाब आया था तो बहुत से लोग जो है रेस्क्यू में उनको किया गया था आर्मी की मदद से। तो मेरी जरार कैंप वालों से भी रिक्वेस्ट है कि वो भी इस पर हेल्प करें। जो लोग हैं शहर के 50 लाख लोग हैं वो बाद में टेंट या चीज़ें देने के, राशन देने के अभी हेल्प करें ताकि ये लोग अपनी जगहों से बच सकें। तो आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया और मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप तमाम उन हलकों तक पहुँचा दें और लोग जागें ताकि हम इन लोगों को बचा सकें। और ये आगे का रास्ता जो है वो डिस्कनेक्ट हो गया हुआ है और जो पुलियाँ हैं आगे उनके ऊपर से पानी जा रहा है और ये शदीद इस वक्त सैलाब की सूरत हाल है। मेरा ख्याल है जो आज से 15 साल पहले सैलाब आया था वही वाली सूरत हाल है। तो आप लोग सब लोगों से पिंडी इस्लामाबाद के रहने वालों से गुजारिश है कि वो इनको हेल्प करने के लिए निकले, वरना ये सारा जो इलाका है ये आबादी लाखों की आबादी आगे और तकरीबन 20-30 गांव हैं जो कि इमीडिएट हैं जिनको मैं जानता हूँ। इनमें ये गोरखपुर से आगे ढोक बावा है, फिर उसके बाद आगे आपके खसाला है, छोटा खसाला, बड़ा खसाला, ढल्ला, फिर उसके बाद छावड़ियाँ है, सूद है, फिर आगे चौंतरा तक इलाका डूब गया। और इस तरफ जो है आपका काना है, बजाड़ है, ये जो आपका जब्बर है, ये सब चोखर तक, ये सब इलाके जो हैं इस वक्त शदीद मुश्किलात में। तो आप इन लोगों को हेल्प करें ताकि ये हम इनको बचा सकें। तो मैं दूसरी तरफ से जोड़ियाँ की तरफ से जा रहा हूँ, तो आप लोगों से गुजारिश है कि इनको हेल्प करें ताकि हम इनको बचा सकें। थैंक यू सो मच। और ये बड़ी सबसे शदीद सूरत हाल है इस वक्त। अच्छा जी, इस वक्त मैं बैरियर 7-8 के बिल्कुल पीछे जो बैरियर 9 के साथ जो गेट है उसके साथ में कौन सा इलाका? मुलाना गाँव है। मुलाना गाँव के पास लखन गाँव है। सारा पानी आया हुआ इधर, बहुत हालात खराब। आगे रास्ता भी बंद है सारा और आगे इधर इस वक्त आगे जाया नहीं जा सकता। तो बैरिया खास तौर पे, और जो आप लोग पूरा साल इनसे खालिस दूध और ग़िज़ा ये चीजें लेते हैं, तो आप लोग उठें और इनका मदद करें इन इलाकों की, क्योंकि आगे तो यहाँ पे रास्ता बंद है। मैं आगे से फिर के आया हूँ, तो आप लोग प्लीज इनको इस इलाके में जरूर मदद करें। ये देखें कितना पानी है और इस वक्त सारा ये इलाका अनएक्सेसिबल है और ज्यादा दूर नहीं है, सिर्फ चंद किलोमीटर के फासले पे आप बैठे हुए हैं। अपने लोगों को हेल्प करें। और इस वक्त बड़ी शदीद सूरत हाल है यहाँ पे, जो खास तौर पे ये बिल्कुल हमसाये में आपका खड़कन है, जो ये पीछे वाला जो गेट है जो आपका फेज 9 की तरफ आता है। कौन सी एरिया पीछे? अवामी बिलाज वाला जो इलाका है। तो इस वक्त बहुत शदीद सूरत हाल है। तो प्लीज इस इलाके में जरूर बैरिया वाले खास तौर पर अगर दूर नहीं जा सकते तो अपने इलाके में इस इलाके की जरूर हेल्प करें। थैंक यू। ये पुलिया मारो, पुलिया 2 खंभे जड़े मारो सही 10 नाल भाई है, पुल है 2 खंभे। पुल शुल कुछ भी नहीं नज़र आना पाया जी, बिल्कुल वाटर सप्लाई भी सारी डूब गई, जितने खूह डूब गए सारे पार जनाब। असद टोक तू क्रॉस करके सेरी वाले तू पिछे जनाब हाजी तबसर ने कोठी तक पानी पे बहना पिछा, इधरों बिल्कुल जनाब शेड वाला रकबा सारा डूब गया। अल्लाह ताला माफ़ करे, अल्लाह रहम करे। है जी शाहपुर सईदा, असी सैलाब विच फस गए हैं जी।
ਪਾਣੀ ਭੋਤੇ ਦੇ ਮਾਰੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੜਦੇ